أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو, امید ہے آپ تمام دوست احباب بخیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. آپ جہاں کہیں بھی ہو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. تو دوستو, آج کی اس کلاس میں, آج کی اس ویڈیو میں ہم نے جاننا ہے حروف مدہ کے بارے میں. حروف مدہ کن کو کہا جاتا ہے اور یہ کیسے ادا کیے جاتے ہیں. تو ہم سٹارٹ کرتے ہیں وداؤٹ ویسٹنگ یور پریشس ٹائم. حروف مدہ کا بیان, ٹھیک. حروف مدہ, یہ ٹوٹل سب سے پہلے ہم نے جاننا ہے مدہ کس کو کہتے ہیں, مد کس کو کہا جاتا ہے. تو آپ کو معلوم ہوگا کہ کیا کہتے ہیں حروف, کن کو کہتے ہیں حروف, مینز حرف یا الفابٹس, ٹھیک. تو یہاں پر آتا ہے مد. مد کہا کس کو جاتا ہے, مد کس کو کہتے ہیں. ہاں, آپ کو یاد رکھنا ہے کہ ہر لفظ کو کیا کہتے ہیں, دو معنی ہوتے ہیں. ہر ورڈ کے دو میننگز ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے اصطلاحی معنی, ایک ہوتا ہے لغوی معنی, ٹھیک. اسی طرح مد کے بھی دو میننگز ہیں, ٹو میننگز ہیں مد کے بھی. وہ کیا ہے, ایک ہوتا ہے اصطلاحی معنی, ایک ہے لغوی معنی, ٹھیک. ایک ہے اصطلاحی معنی, ایک ہے لغوی معنی. مد کا جو لغوی معنی ہے وہ ہے لمبا کرنا یا کھینچنا, ٹھیک. لغوی معنی ہے لمبا کرنا یا کھینچنا. اور جو اصطلاحی معنی ہے وہ ہے حروف مد یا حروف لین میں کھینچنا یا لمبا کرنا. لغوی معنی ہے لمبا کرنا یا کھینچنا, اور اصطلاحی معنی ہے حروف مد یا حروف لین میں لمبا کرنا یا کھینچنا. اور کیا کہتے ہیں, جو یہاں پر ہم نے پڑھنا ہے حروف مدہ, تو اسی کے بارے میں تھوڑی میں نے یہ بتایا کہ لغوی معنی کیا ہے اور اصطلاحی معنی ہے کیا مد کے, ٹھیک. اب جو اس کے بعد ہے وہ یہ ہے کہ مد کے دو اقسام ہیں. مد کے دو اقسام ہیں. ایک ہے مد اصلی اور مد فرعی. ایک ہے مد اصلی, ایک ہے مد فرعی. یہاں پر جو میں نے سکھانا ہے آپ کو, جو میں نے پڑھانا ہے یہاں پر, وہ ہے مد اصلی. انشاءاللہ الرحمن جو مد فرعی ہے وہ ہم کسی نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے. مد فرعی کس کو کہا جاتا ہے اور مد فرعی کتنا لمبا کر کے پڑھنا ہے, اس کلاس میں ہم نے پڑھنا ہے مد اصلی. یہ جو مد اصلی ہے یہ کل تین حروف ہیں. کون کون ہیں؟ الف واو اور یا. الف واو اور یا, یہی وہ تین حروف ہیں جنہیں ہم حروف مد کے نام سے جانا جاتے ہیں, جنہیں ہم حروف مد کہتے ہیں. الف واو اور یا. تو جو فرسٹ ہے وہ ہے الف. میں یہاں پر لکھ لیتا ہوں کہ الف مدہ کب ہو جاتا ہے. میں اس کا رول لکھ لیتا ہوں, اس کا گرامر لکھ لیتا ہوں کہ الف مدہ کب ہو جاتا ہے اور یہ کیسے پڑھا جاتا ہے. تو میں نے یہاں پر لکھ لیا ہے الف مدہ کا قاعدہ, الف مدہ کا رول. وہ یہ ہے کہ جب الف سے پہلے والے حرف پر زبر ہو
लेकिन जब अलिफ से पहले वाले हरफ पर जबर हो लेकिन जबर उसी लफ्ज में होनी चाहिए तो वहां पर अलिफ मद्दा हो जाता है, वहां पर अलिफ मद्दा हो जाता है। अलिफ से पहले जबर होनी चाहिए लेकिन जबर उसी लफ्ज में होनी चाहिए, किसी दूसरे लफ्ज में नहीं होनी चाहिए। जैसे कि कुरान मुकद्दस में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह आराफ में आयत नंबर 119 में अल्लाह ताला फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फगुलिबू हुनालिका वन्कलबू सागिरीन फगुलिबू हुनालिका। यहां पर फगुलिबू हुना ना अलिफ से पहले जबर आया तो इसी लफ्ज में आई तो अलिफ मद्दा हो जाता है। हुना यहां पर ये एक वर्ड है, एक लफ्ज है, तो इसी में अलिफ से पहले जबर आई तो अलिफ मद्दा हो जाता है। तो आगे चलकर पढ़ते हैं हम फगुलिबू हुनालिका वन्कलबू, यहां पर है वन्कलबू, ठीक। यहां पर जो है यहां पर भी अलिफ से पहले जबर आई लेकिन यहां पर अलिफ मद्दा नहीं हो जाता है क्योंकि जो वाव है ये अलग वर्ड है और जो इनकलबू है ये अलग वर्ड है। इनकलबू अलग वर्ड है, अलग लफ्ज है, और वाव जबर वा ये अलग लफ्ज है। तो मैंने यहां पर कहा है कि जबर होनी चाहिए लेकिन जबर उसी लफ्ज में होनी चाहिए जो लफ्ज हम अदा करते हैं। तो जैसे कि यहां पर है हुना, अलिफ से पहले जबर आई इसी लफ्ज में आई तो अलिफ मद्दा हो जाता है, अलिफ मद्दा होगा। यहां पर अलिफ मद्दा नहीं होगा क्योंकि अलिफ से पहले जबर आई लेकिन ये एक वर्ड नहीं है, ये एक लफ्ज नहीं है। अलिफ मद्दा यहां पर हो जाता तब जब ये एक लफ्ज होता, जब ये एक वर्ड होता, लेकिन ये अलिफ मद्दा यहां पर नहीं होगा क्योंकि ये अलग अलग वर्ड्स हैं। वाव अलग वर्ड है और इनकलबू वाव जबर वा ये अलग वर्ड है और इनकलबू अलग वर्ड है। अगर हम मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल 5 मिनट के लिए अगर मान लेते हैं यहाँ पर अलिफ मद्दा हो जाता तो अलिफ मद्दा का कायदा है उसको थोड़ा लंबा करके पढ़ना है। मैंने अभी बताया मद के जो माना है वहां वो क्या कहते हैं उसका माना है लंबा करके पढ़ना, ठीक। तो जब हम पढ़ते हैं अलिफ मद्दा तो हम पढ़ते हैं हमजा अलिफ जबर आ, बा अलिफ जबर बा, ता अलिफ जबर ता, इसी तरह जीम अलिफ जबर जा, इसी तरह लाम अलिफ जबर ला, इसी तरह ला या अलिफ जबर या। तो उसी तरह अगर हम यहाँ पर मान लेंगे कि यहाँ पर अलिफ मद्दा होगा तो हमने पढ़ना है यहाँ पर वाव अलिफ जबर वा और नून को मिलाकर पढ़ना है, हमने पढ़ना है फगुलिबू हुनालिका वा वा वा, यहाँ पर लंबा करके पढ़ना है क्योंकि वाव अलिफ जबर होता है वा। जब हम पढ़ेंगे वन्कलबू वन, यहां पर वन नहीं है, यहां पर वन्कलबू, सीधे वाव को नून से मिलाकर पढ़ना है और अलिफ को हजफ करना है, अलिफ को नहीं पढ़ना है, अलिफ को साइलेंट रखना है। तो कहने का मतलब यह है नटशल में जब अलिफ से पहले जबर हो उसी लफ्ज में हो तो अलिफ मद्दा हो जाता है, अगर उसी लफ्ज में अलिफ जबर ना आई हो तो अलिफ मद्दा नहीं हो जाता है। और पढ़ना है वन्कलबू वन्कलबू सागिरीन फगुलिबू हुनालिका वन्कलबू सागिरीन, ठीक। इसी तरह क्या कहते हैं सूरह कहफ में भी है, यहां पर आप देख सकते हैं अल्लाह ताला फरमाते हैं वस्बिर नफ्सक मा अल्लज़ीना वस्बिर, यहां पर भी बीच में अलिफ है तो वाव को सौद से मिलाकर पढ़ना है, अलिफ नहीं पढ़ना है। तो अगर हम अलिफ को मिलाकर पढ़ेंगे हमने पढ़ना है वास्बिर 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 नहीं है, हमने पढ़ना है वस्बिर वस्बिर, अलिफ को हज़्फ़ करना है, अलिफ मद्दा नहीं हो जाता है, हमने पढ़ना है वस्बिर नफ्सक मा अल्लज़ीना यदुउना रब्बहुम बिलगदाति वलअशी युरीदून वजहा, ठीक। तो क्या कहते हैं अलिफ मद्दा जब हो जाता है, जब अलिफ से पहले जबर हो और थोड़ा खींच कर पढ़ना है, पढ़ना कैसे है हमजा अलिफ जबर आ, बा अलिफ जबर बा, या हम लेते हैं
Zada Taba. Taba. Khofa. Kholada. Kho lamba karke. Ja lamba karke. Jahada. Jahada. ठीक, तो उम्मीद है कि आपको ये अलिफ मद्दा का कायदा समझ में आया होगा। इसके बाद जो दूसरे टाइप दूसरा नंबर है वो ये है कि या मद्दा है, या मद्दा। या मद्दा का रूल मैं यहां पर लिख लेता हूं। यहां पर मैंने ये लिख लिया है, या मद्दा का रूल वो है, या साकिन से पहले जेर हो तो या मद्दा हो जाता है। अब बात है या साकिन कहा किसको जाता है, या मद्दा या साकिन किस या को कहते हैं। आपको याद रखना है इसको हम जज्म कहते हैं, ठीक, इसको हम जज्म या सुकून कहते हैं। जिस हर्फ पर यह जज्म आती है उस हर्फ को हम साकिन कहते हैं। मिसाल के तौर पर फॉर एग्जाम्पल अगर हम लेंगे लाम के ऊपर, अगर हम कहेंगे ये क्या है, इसको हम पढ़ेंगे, इसको आप भी पढ़ेंगे, ये लाम है। जब हम इसके ऊपर जज्म डालेंगे तो अब ये लाम लाम नहीं है, अब ये लाम साकिन है। इसी तरह अगर मैं बोलूंगा ये क्या है, इसको क्या पढ़ते हैं, इसको पढ़ते हैं नून। जब इसके ऊपर जज्म होगी अब ये नून नहीं है, अब ये नून साकिन है। इसी तरह यहाँ पर जो बात आई है या की, ये या है, लेकिन जब इसके ऊपर हम जज्म डालेंगे तो या नहीं रहता है, या साकिन बनता है। ठीक, या नहीं रहता है, या साकिन बनता है, या साकिन कहना है इसको। अगर आपने इसको या कह दिया, या पढ़ लिया, तो आपने इसको गलत पढ़ लिया है, इसको पढ़ना है या साकिन। वही बात मैंने यहाँ पर लिख ली है कि जब या साकिन हो, यानी जब या के ऊपर जज्म हो और उससे पहले वाले हर्फ पर जेर हो, जो क्या कहते हैं, जब या साकिन हो और उससे पहले हलफ के नीचे वो मकसूर हो, उसके नीचे जेर हो, तब ही जाके या मद्दा हो जाता है। और इसको भी थोड़ा लंबा करके पढ़ना है। तो पिछली वीडियो में मैंने वो हरकत का बयान जो मैंने पढ़ाया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी कि हरकत कैसे पढ़े जाते हैं, जबर कैसे पढ़ी जाती है, और जेर पेश वगैरह ये कैसे पढ़े जाते हैं। तो जबर की आवाज छोटा करनी है, जेर की आवाज इसी तरह पेश की आवाज, यहाँ पर जो जेर की आवाज है इसको लंबा करके पढ़ना है, इसको छोटा करके नहीं पढ़ना है, इसको मतलब छोटा नहीं पढ़ना है, इसको पढ़ना है हमजा या जेर ई पढ़ना है इसको, ई बा या जेर बी। इसी तरह क्या कहते हैं, जो मैंने अभी आयत पढ़ी है सूरह कहफ की, उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं यूरी दून वजह वस्बिर नफ्सक मा अल्लज़ीन यदउन रब्बहुम बिल गदाति वल अशी यूरी दून। यहाँ पर जो या है ये या साकिन है, या के ऊपर जज्म है, इसके इसे पहले वाले हर्फ पर जेर आई, इसके पहले वाला हर्फ, पहला वाला हर्फ जो रॉ है वो मकसूर है, उसके नीचे जेर है, तो या मद्दा हो जाता है। इसलिए हमने पढ़ा है इसको यूरी दबा के पढ़ना है और थोड़ा लंबा करके पढ़ना है। ठीक, इसके बाद जो तीसरे नंबर पर आता है वो ये है कि वाव मद्दा है। वाव मद्दा का रूल मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। यहाँ पर वाव मद्दा का कायदा, वाव मद्दा का रूल यहाँ पर लिख लिया है, वो क्या है, वो ये है जब वाव साकिन से पहले पेश हो, जब वाव साकिन हो और उससे पहले वाले हर्फ पर पेश हो तो वाव मद्दा हो जाता है। जिस तरह या साकिन था, जिस तरह लाम साकिन था, जिस तरह नून साकिन था, इसी तरह जब वाव साकिन हो और उससे पहले वाले हरफ पर, वाव साकिन से पहले वाले हरफ पर पेश हो तो वहां पर वाव मद्दा हो जाता है। और इसको भी थोड़ा लंबा करके पढ़ना है और होंठों को गोल करना है। जैसे हम पढ़ते हैं हमजा वाव पेश,
हमजा वाव पेश ऊ हमजा वाव पेश ऊ या पढ़ते हैं रसूलुहु यहाँ पर वाव वाव नहीं है ये वाव साकिन है वही बात मैंने यहाँ पर कही है वाव साकिन हो वाव साकिन हो वाव साकिन है क्योंकि इसके ऊपर जज़्म है वाव साकिन से पहले वाले हरफ पर पेश हो तो वाव मद्दा हो जाता है और इसको थोड़ा लंबा करके पढ़ना है छोटा नहीं पढ़ना है हमने पढ़ना है उ हमजा वाव पेश उ बा वाव पेश बू इसी तरह आईन वाव पेश ऊ तो वाव पेश तू वगैरह वगैरह ठीक तो कहने का मतलब ये है जब वाव साकिन हो और उससे पहले वाले हरफ पर पेश हो तो वाव मद्दा हो जाता है और इसको लंबा करके नहीं पढ़ना है इसको छोटा इसको क्या कहते हैं सॉरी इसको लंबा करके पढ़ना है छोटा करके नहीं पढ़ना है जैसे हम पेश की आवाज निकालते हैं इस तरह उसको इसको पेश की आवाज नहीं निकालनी है छोटा करके नहीं पढ़ना है इसको लंबा करके पढ़ना है। तो उम्मीद है कि आपको आज की ये क्लास समझ में आई होगी और आपको ये मतलब आसान भी आपने फील किया होगा ये आज की क्लास आसान है। तो दीजिए इजाजत मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में तब तक के लिए والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته।